सही भाइयों को मेरा राम राम। मैं विक्रम खेड़ला वैसे किसान HR 83 में स्वागत है। आज के व्लॉग में, आज का व्लॉग अलग ही होने वाला है। आज का व्लॉग में स्पीक ना करिए थोड़ा सा भी, कई प्रकार की बीमारियां आज बताएंगे। आज ऑर्गेनिक शहद है अंकल पे, और हर प्रकार का शहद है उसके बारे में बताएंगे। ध्यान पलट भाई बोर्ड दिखा दे। आज कैथल डिस्ट्रिक्ट में पहुंचे हैं अंकल के पास। ऑर्गेनिक खेती भी कराए, पहला भाई कराए थे अंकल जी सबने राम राम करते। पल तो राम राम सभी किसान भाई ने राम राम जी। पल तो अंकल जी नाम बता तेरा। मेरा नाम शमशेर है, गांव माजरा नंदकरण है। नंदकरण माजरा है। हाँ अच्छा। और मधुमक्खी पालन का मैं काम कर रहा हूँ। 2018 से मैंने व्यवसाय शुरू किया था। 2018 से पहले अपना आप ही मधुमक्खी पालन कर रहा हूँ, अपना आप ही प्रोसेसिंग कर रहा हूँ, और अपना आप ही इसने रिटेल में और होलसेल में बेच रहा हूँ। होलसेल में बेच रहा है, होलसेल में बिका है, रिटेल में बिका है। अच्छा बिका है। और कुछ शायद फ्लावर को क्वालिटी हो, किस फूल का शहद है, किस राज्य में कौन से फूलों में। अच्छा। तो असली नकली की क्या पहचान है शहद की, वो सारी आपने शेयर करूंगा और दिखाऊंगा, प्रैक्टिकल ही दिखाऊंगा। और शायद मैं आयुर्वेदा में शायद हर दवाई में रड़ा जी सारा उनसे इम्यूनिटी के लिए क्या चीज चाहिए। अच्छा जी। उनसी ताकत किस तरीके का होगी। अच्छा। सारे औषधि भी बताऊंगा, असली की पहचान बताऊंगा। सबसे पहली पहचान शहद की क्या होती है, शहद के फूल के ऊपर क्वालिटी हुआ है। अच्छा। ऐसा फूल। अच्छा। जैसे आप देख रहे हो ये लाल वाला है। अच्छा जी। ये कश्मीरी मल्टी है। ये कश्मीरी मल्टी किस चीज का? ये कश्मीर का मल्टी हो फूल आउट है। कश्मीर में खेले के जाओ। अच्छा पेड़ा पुड़ा का नाम है मल्टी। मल्टी रड़म पड़म सारे फूल। मल्टी का मतलब ये है। अच्छा। तो ये शायद आ गया ये हिमाचल का खैर का पे सीजन में खैर का फूल का शहद खैर। अच्छा देख लेना भाई। तो जो ये शहद है दो रहा है इसमें। अच्छा जी। एक नीचे कैमरा लाइयो जी, नीचे मैरून कलर, ऊपर ब्लैक है बिल्कुल। अच्छा जी। ऊपर यू कौन सा मध्य प्रदेश का शहद है। मध्य प्रदेश। हाँ अजमैन का फूल का ब्लैक का लगा हुआ है। अच्छा जी। और ये मैरून कलर लीची का बिहार का। अच्छा। और ये राजस्थानी शहद है क्या देख। अच्छा। सरसों तोड़िया धनिया का रड़म आ गया। अच्छा ठीक है। अच्छा। और ये अलग अलग तय है शहद की। शायद में रहता है। इसकी असली की पहचान कोई भी चीज रला देंगे इसमें। अच्छा। अलग हो जाएगी। अच्छा। कोई चीज नहीं रलती। पहली पहचान असली की पहचान क्या है। अच्छा बताओ। दूसरी की पहचान है इसमें कोई भी चीज डाल दिया गलती सर्दी को नहीं। काजू बादाम जो चीज बिगड़ देंगे। अच्छा। पानी में 2 दिन नहीं खावा सड़ देंगे। हाँ सड़ देंगे। इसमें ये ले ढक्कन खोल के दिखाऊंगा। देख मैंने जीरा सौंप। अच्छा। एक यह दवाई बना रखी है बदहजमी के लिए। या किस चीज के लिए होती है? या अजमा के लिए हर्ड है, सौंप। अच्छा। खोपा। अच्छा। जीरा अजमाइन काली मिर्च। अच्छा। ये काफी सौदे हैं। अच्छा। और शायद लंबा टाइम खाने से ये जो डल रही है आप खा के देख सको, सूंघ के भी देख सको। कोई हाँ 1 साल हो गए डली ने। अच्छा। लाइफ टाइम कद लग भी खराब नहीं होती। अच्छा। अच्छा। असली शहद की पहचान है कोई चीज गलती सर्दी नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा। तीसरी के पहचान है मौका पे ही देखनी है शायद नकली है असली है। आंख में डालो। अच्छा। मिर्चा इंद्रिया लगागा, आंख ने साफ भी करागा, ठीक भी करागा, तकलीफ होगी। अरे आग लगे भी देखेगा को नहीं आग वाला तो फ्लो है सिस्टम, वो कोई इतना से बड़े नहीं होता। आजकल घंटे में कभी नहीं आग लगा देखा। नहीं आग वाला तो मैं बताता रहा है। कुछ फ्लावर के शायद बड़े हैं, कुछ के नहीं बढ़ते। वो तो फूल के ऊपर क्वालिटी है। चीनी डाल रखिएगा। नहीं एक आग भी लावा कपड़ा पे गेड़ा है, वो तो फ्लो बात है। वो कोई अगला तरीका क्या है, इसकी 2 चमची खाओ। अच्छा। जो कश्मीरी मल्टी है सबसे ताकतवर शहद हुआ है। अच्छा। घी 4 गुनी ताकत है, अपना शरीर बतावेगा। अच्छा। खांसी होगी ठंडे ही खांसी ने बंद कराएगा 2 मिनट के लिए तो। और आराम भी कराएगा। जिस तरह किसी का सांस का रोग है। अच्छा। या खांसी है कितनी पुरानी है, 3-4 चीज डालेंगी। अच्छा। जैसे आप एक खुराक बता रहे हूँ, दालचीनी होगी, काली मिर्च होगी, मुलट्ठी होगी, अदरक हो गया, पिछड़ा जिन्हें सूंठ बोलते हैं। अच्छा। सेंधा नमक और शहद ये हो गए। तो इनकी 2 इसने चुटकी बोलना, 2 चुटकी लेनी है। 15 दिन दवाई करनी है अपना 50-10 ग्राम। एक खुराक बता रहे हो 900 बन जाएगा। मान लिया अपन लेनी है 100 ग्राम रलावा को चीज। सूंठ डबल रलाएगी नहीं, सारी बराबर रलाएगी। अच्छा सूंठ का डबल कर लेना भाई। हाँ 1.5 ग्राम की मात्रा में एक टाइम में लेनी है। 1.5 ग्राम की मात्रा लेनी है। अरे खुराक सवेरे खाली पेट, शाम में खाना खाने के बाद। अगर मरीज का खाली पेट और शाम में खाना खाने के बाद लेनी है। मरीज का सांस भी खुद रहा नहीं। अच्छा। वो भी आराम से सोएगा, खांसी नहीं रहेगी। खांसी की दवाई मैंने खुद महसूस की है। खांसी बहुत ज्यादा थी। 70% तो शब्दों काम कर रहा है खांसी में। अच्छा। 30% आप और चीज का सारा दे दिया। अच्छा। हमारा कोई इन्फेक्शन हो गया, गला में छाले पड़ रहे हैं। अच्छा। तो लौंग कुट कर लेगा शायद में चाटो। हल्दी लौंग और शायद जो गला में कहते हैं अड़चन है कुट कर देने। इनफैक्ट वार्चल तो न चलेगी हुआ है। अच्छा।
जैसे छाले पड़ गए मुंह में, हाँ, इन्फेक्शन हो गया कोई भी अच्छा। छाती में मुंह में, अच्छा अच्छा। शहद, हल्दी अच्छा और लौंग, 2 लौंग कूट के और 1 चमची शहद की अच्छा और आधी चमची हल्दी गला के चाटो, अच्छा सूख के चाटो, अच्छा तो उसमें काम करेंगे। अच्छा अब आज इन पे क्वालिटी जैसे नन्हे रंगों के शहद के नन्हे होलसेल में तो सारा अलग अलग रेटों में अलग अलग बातों हैं। हाँ इसकी असली की है पिछाना। मान लो कोई भी कमजोरी है हमारा शरीर में, मान लो हमारा शरीर नहीं उठ रहा, कमी है, कमजोरी है, शरीर की कमजोरी दूर करनी है, हाँ करनी है कमजोरी दूर। 2 चमची शहद की, कौन आधी सा किलो, लेनी है? कौन सा भी शहद ले ले, शहद तो शहद है। सुबह शाम लेनी है, एक टाइम लेनी? 2 शाम में, शाम में 2 किसी टाइम भी ले लो, पेट में जाना चाहिए। अच्छा। और 5 या 6 खजूर बोलते हैं छुआरे नरम वाले। अच्छा। और दूध जितना भी हो, आधी किलो नहीं है तो ये चीज तो खावेंगे आप। हाँ ये धीरे धीरे करके कमजोरी दूर कर देंगे, दूर कर देंगे। अच्छा, शहदों में सारे धातुओं में जो करे एक अमृत तो है जो शहद का अपना अंदर 12 भी नहीं मिल जाए। हाँ, और गर्मी का मैं खजूर ये मिलते होना सारे सूरे इन तक के नहीं ये शहद में लेकर डाल दे, इसमें कदले कोई चीज खराब नहीं होती। अच्छा, इनमें डाल दे। हाँ ठीक है। जैसे आयुर्वेद में डाले ना, हाँ तो इन्हें डाल दे, मैंने डाल के दिखाई दो नहीं। अच्छा अच्छा, सांप डल रही है, ठीक इनमें कोई चीज खराब होती नहीं। रोज क्या खजूर लेने चाहिए खाने पर? दीजिए 4 या 5 खजूर, युवा की खुराक है या जवान की। अच्छा, बच्चा या बूढ़ा हो अपना हिसाब से ले लो। उसके 1-2 ले ले वैसे। आओ गर्मी आएगी, गर्मी में 2 ही लेने जवान ने भी। सर्दी में 4-5 ले सका। अच्छा अच्छा अच्छा। 2 चमची शहद की ले सका। और सारे शहद गर्म नहीं होंगे, सारे शहद ठंडे नहीं होंगे। अच्छा, ठंडा कौन सा गर्म में कौन सा वैसे? कुछ फ्लावर ठंडे हो, जैसे लीची का फ्लावर है। अच्छा, वो गर्म है ठंडा? ठंडा होगा। अच्छा। राजस्थान में सरसों तोड़िया का धनिया का शहद वो भी ठंडा रहा है, गर्म नहीं होगा। अच्छा। अजमैन का सबसे ज्यादा गर्म हुआ है। अच्छा। कश्मीरी मल्टी है ना, ज्यादा गर्म मानी जाती ना ठंडी बिचली सी हुआ है। अच्छा। तो इसके मतलब फ्लावर के ऊपर क्वालिटी जैसा फूल है उस हिसाब से शहद होगा। अच्छा, सम्मा ज्यादा शहद जमा कौन सा जी? सब में ज्यादा नारियल का जमा है, सरसों तोड़िया का जमा है। नारियल का हमारे पास नहीं है। अच्छा। गुजरात में नारियल फसल है, बंगाल में हमारी माखी लेकर नहीं जानते माम। अच्छा। माखी लेकर जावा जब तो ये कह रहे हूँ राजस्थान का, मध्य प्रदेश का। अच्छा। मैं भी एक किसान हूँ। वो तो मेरे जब माखी ले रहे हो खुद का सिस्टम आपका। माखी ट्रक पर ले जा। हाँ ले जाओ। और फूल का सीजन में रखा, फूल खत्म हो गया उठा लेंगे। अच्छा। जितना शहद होगा यू कलेक्ट कर लेंगे, जियो कैश का यू अजमैन का फलाना का। अच्छा। 8-9 राज्य में जावा, 8-9 रहा है शायद हमारे पे। अच्छा। इसकी खुशबू भी नहीं नेरी हो है, खाए का देखा स्वाद भी नहीं नेरी हो और गुण भी नहीं नेरी हो, भी कम ज्यादा। और होलसेल रेट में सरकारी रेट भी कम ज्यादा हुआ है। ये तो है जी। हाँ, जैसे मैं पूरा बेच रहा हूँ, ये लिखे हुए अभी है। कोर्स कर मैं जो शायद तैयार कर रहा हूँ, सुपर बी कीपिंग बोला कि डब्बा को ऊपर डब्बा अंदर दिख रहा है। क्या बोला? बी कीपिंग या मधुमक्खी पालन सुपर वाला 2 प्रकार का, एक तो बोरी डकले मशीन का लग मैं काटना है। हाँ। वो तरीका नहीं है मेरा। और ना एक डब्बा मक्खियां रख दिया नीचे, ब्रूड वाला। दूसरा हाँ ब्रूड बोल रहे हैं जिसमें मक्खी हुआ है। दूसरा फिर ब्रूड वाला रख दिया। फिर हनी चैम्बर बोल रहा है, वो रखेंगे शैलो बक्से चला मक्खी शायद ले नीचे वाला प्रोसेसिंग कर दिया, दोबारा ऊपर चला 2 बार प्रोसेसिंग होगा, वो शायद जमा का। हाँ, इसका शब्द बता। एक इसका नीचा शायद एक मक्खी का ब्रूड का डब्बा यहाँ रख दिया, जिन्हें मक्खी का ब्रूड बोलना उसकी। फिर एक ऊपर रख दिया, 2 डब्बे हो गए मक्खी के। अच्छा अच्छा। फिर कवीन अंडे देवा, कवीन के इस लगा दिया बीच में। अच्छा। रानी मक्खी ऊपर नहीं जावा। अच्छा। अंडा नहीं देगी ऊपर में। अच्छा। ऊपर ला दिया शहद के लिए। अच्छा। मक्खी बाहर से शहद ले, 2 बक्से भर रहे हैं शहद के पूरे। अच्छा अच्छा। इनमें जगह कौन नहीं, उसकी मजबूरी है उठते ठहके शायद ऊपर चढ़ना। अच्छा। जगह तो बनावेगी अपनी, बनाओगी जगह तो ये, तो वो ऊपर चढ़े जाओ, ऊपर से शायद तारे जहाँ प्रोसेसिंग होगा। अच्छा, मशीन मसाना को यूज करता हूँ? नहीं वो उसमें कच्चा भी लेकर सके, किसी भी लेकर सके। इसमें तो हम तो सुपर वाला काम कर रहे हैं। अच्छा। ये सरकार के सहायता करे अपना सरकार जो मैंने से आता लिया, मेरे बताऊँ। अच्छा। मैंने लिया लोन मधुमक्खी पालन का, सरकारी मिल जाइए, मुद्रा योजना के तहत है। अच्छा। लोन लिया जी मैंने, वैसे जनरल के लिए 20% सब्सिडी है, SCBC के लिए 35% है। पैसे में सब्सिडी है लोन में ही। अच्छा। तो मैं दिव्यांगों नगर का मैंने 35% का लाभ मिला। अच्छा। उसके बाद फिर मैंने खरीदी मक्खी। अच्छा। 85% उसमें सब्सिडी मिली है। अच्छा। और जितनी ये खाली बोतल है, ये बाल्टी रखी हुई है, ये किस चीज की है? ये सरकारों का उद्यान अधिकारी मोर लग रही है, सब्सिडी मिली हुई है। बाल्टी ले भीतर की ये आप ठा लो, बाल्टी है, ठा लो, ये ठा लो, ये बाल्टी दी अंकल की, ये सरकार देता है। देख, ये सरकार देती है। हाँ। अच्छा। इसमें भी 85% सब्सिडी है। किस में केजी जाता है जी? केजी जाओ इसमें शायद आवे, शायद गला इसमें, शायद गला। करीब अंकल की ये ये तो रिव्यू दिखा दुकान का, दुकान का रिव्यू दिखा रहा। अच्छा।
ये चीज इसकी हो है और सरकार भी तो रिश्यो कर रही है मतलब जो कर को आजकल का बाढ़ छिड़ना चाहो कहाँ पर मिले ट्रेनिंग ट्रेनिंग इसकी? ट्रेनिंग इसकी अपने जगह बागवानी का दफ्तर है। कहाँ पर है यो बागवानी वाला का दफ्तर है, उद्यान अधिकारी का कार्यालय बोलते थे। यो है यहाँ जाट स्कूल का 1 नंबर गेट है, इसका सामने गली में रखा है। अच्छा। ट्रकिंग मोदी फोटो लगी पा गई। अच्छा। वहाँ अपना नाम लिखा है। अच्छा। और इंडो इंडिया का इजराइल का मधुमक्खी केंद्र है, जिला कुरुक्षेत्र गाँव रामनगर में। वहाँ ट्रेनिंग होगी, वहीं से सारा सौदा मिला। क्या दिन ट्रेनिंग होगी? देखो तो डॉक्टर पे डिपेंड है, पहले तो 4-5 दिन की किराया करते हैं, अब तो दिन की ट्रेनिंग हो रहा है। दिन की? हाँ, मेरी तो मेरे ख्याल रहा है 28 दिन की ट्रेनिंग है। अच्छा। और कुछ अपना रहना सहना अपना उनका नहीं, सारा खर्चा वही सरकार दे रही है। अच्छा। रोटी पानी सारा वो दे रही है। इसका शुक्र आजकल बच्चे लोन पे काम लोन कितने ना मिल जाते हैं? नहीं, वो तो बात की बात है, पहले ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। ट्रेनिंग लेवांगे। ट्रेनिंग लेकर अपना मधुमक्खी पालन का सर्टिफिकेट इशू हो गया मामले, उसके ऊपर जैसे एक नौकरी में सनद की जरूरत पड़े, इसकी सब्सिडी पे काम करो या अपना करो, उसकी तो जरूरत पड़ेगी। सर्टिफिकेट पे लोन मिला, कोई जमीन के नंबर देने नहीं कहेगा, कुछ नहीं देना। कितना का मिल जाए लोन? ये तो देखो जी, मैंने तो 5 लाख का लिया। अच्छा। हाँ, 5 की किस्त तो तैर दूंगा। हाँ, तारे तो